हाय गाइस, मैं हामिद रज़ा, सिविल इंजीनियर। मेरे यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। इस वक्त मैं हमारे साइट के स्टोर में बैठा हूँ। बैठे बैठे मुझे एक ख़्याल आया। आमतौर पे अपनी ज़िंदगी में सब लोग घर बनते हुए देखते हैं, तो मैंने सोचा कि हमारे साइट के बारे में भी कुछ वीडियोस शेयर करूं, आपको भी थोड़ा नॉलेज होगा। मैं आपको आज दिखाऊंगा कि हमारे साइट में कंक्रीट कैसे होता है। तो आइए मैं आपको हमारे साइट में लेकर चलते हैं।